أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم جلد پنجم حکایت نمبر 6 پانی کا ناپاک ہونے کے بعد حق تعالیٰ سے مدد چاہنا اور اللہ کا دعا قبول کرنا پانی نے اللہ سے درخواست کی کہ مقدر ہو جانے کے بعد وہ پھر صاف ہو جائے اللہ نے اس کی دعا قبول فرمائی پانی عرض کرتا ہے کہ جو پاکی تو نے مجھے عطا کی تھی وہ میں نے دوسروں کو دے دی کیا کچھ اور ہے اللہ نے اس کی فریاد پر ابر کو حکم دیا کہ اس پانی کو دوسری جگہ لے جا اور سورج کو حکم دیتا ہے کہ تو پانی کو اوپر کھینچ لے تو سورج اپنی گرمی سے باپ بنا کر اسے اوپر کھینچ لیتا ہے اس پانی کے حوال کے ذریعے سے مقصد اولیاء اکرام رحمت اللہ علیہم کے حالات کو سمجھنا ہے اولیاء رحمت اللہ علیہم بھی تمہاری نجاستوں کو پاک کرتے ہیں جب عوام کے اختلاط کی وجہ سے ان میں قدورت پیدا ہو جاتی ہے تو وہ اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں قرآن میں حکم ہے اللہ کی طرف رجوع کرو وہ اس پر عمل کرتے ہیں جب شیخ رجوع کرتا ہے تو پھر اس میں من جانب اللہ تطہیر کی طاقت آ جاتی ہے اب وہ مریدوں کو طہارت کاملہ عطا کرتا ہے اور یقین کے درجے پر پہنچا دیتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی لیے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرماتے کہ اے بلال نماز کے لیے اذان دو اور ہمیں آرام پہنچاؤ کیونکہ نماز کی حالت میں روح قرب الہی کا سفر اختیار کرتی ہے جسم رکوع اور سجود ادا کرتا ہے نماز کے ختم ہونے پر جو سلام ہے وہ گویا روح واپس آ کر سلام کرتی ہے رجوع اللہ کے سلسلے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ مثال مطلب سمجھانے کے لیے ایک واسطہ اور ذریعہ ہے عوام بغیر واسطے اور ذریعے کے مقصد تک نہیں پہنچتے ہیں عوام کے لیے واسطے کی ضرورت ہوتی ہے حمام گرم کرنے کے لیے آگ کے واسطے اور ذریعے کی ضرورت ہوتی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو واسطے کی ضرورت نہیں تھی لیکن عوام کے لیے نبی بمنزلہ حمام اور ان کی شریعت بمنزلہ پانی کے ہے پیٹ کا بھرنا من جانب اللہ ہے لیکن اس کے لیے واسطہ روٹی ہے لطف اللہ کی جانب سے ہے لیکن چمن اس کا واسطہ ہے جب واسطے ختم ہو جاتے ہیں تو براہ راست استفادہ ہونے لگتا ہے جلد پنجم حکایت نمبر 7 بیرونی قول و فعل کا دل اور اندرونی نور پر گواہی دینا پانی کا دوسری چیزوں کو پاک کرنا اور پھر خود پاک ہو جانا خدائی نور کی وجہ سے ہے اسی طرح انسان کے قول و فعل اس کے باطن کے حال کے گواہ ہوتے ہیں طبیب مریض کے اندر کی حالت نہیں دیکھ سکتا تو کارورا کے ذریعے حالت معلوم کرتا ہے شیخ جو روحانی طبیب ہے وہ مریض کے باطن کی سیر کر لیتا ہے اس لیے اس کو مریض کے قول و فعل سے استدلال کی ضرورت نہیں ہے پیر دلوں کے جاسوس ہوتے ہیں عوام کو شیخ کے انتخاب میں شیخ کے قول و فعل سے اس کے باطن پر استدلال کرنا چاہیے اور پتہ لگانا چاہیے کہ اس کا اتصال بحر حقیقت سے ہے یا نہیں یہ معلوم کر لینا ضروری ہے کہ اس کا ظاہر محض لوگوں کے پھنسانے کے لیے ہے یا اس میں کوئی حقیقت پوشیدہ ہے اگر وہ شیخ سچا ہے تو اس سے وابستہ ہو جا تاکہ وہ تجھے بھی بحر حقیقت تک پہنچا دے اگر شیخ میں خدائی نور ہوتا ہے تو وہ لا محالہ ظاہر ہو کر رہتا ہے اور اس کے اظہار کے لیے شیخ کے قول و فعل کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی جلد پنجم حکایت نمبر 8 خدائی نور جو خود بخود ظاہر ہو جائے وہ اس نور سے بڑا ہوا ہے جو قول و فعل سے ظاہر ہو عارف باللہ میں وہ نور پیدا ہو جاتا ہے جس سے عالم پر ہو جاتا ہے اس کے اظہار کے لیے کسی تکلیف کی ضرورت نہیں ہوتی ایسے شیخ کی صداقت کے لیے اس کے قول و فعل کی گواہی کی ضرورت نہیں ہوتی عبادات کے ذریعے روح کو نیک نامی حاصل ہوتی ہے یہ عبادات فانی ہے لیکن نیک نامی باقی رہتی ہے روح اپنی نیک نامی کے لیے خدائی حکم کے مطابق افعال و اقوال ظاہر کرتی ہے اور بتاتی ہے کہ میرا اعتقاد درست ہے
और ये अफ़ाल व अक़वाल उसके गवाह हैं, लेकिन हर गवाह काबिले कबूल नहीं होता, बल्कि आदिल गवाह काबिले एतबार होता है। इसलिए गवाह का तज़किया साबित करना ज़रूरी है। अफ़ाल व अक़वाल का तज़किया ये है कि उनमें इखलास हो, रिया ना हो, ज़ुबान से कोई गैर मुनासिब लफ्ज़ ना निकले और अफ़ाल में अहद अलस्त की बराबर निगहदाश्त हो। कौली गवाह से अगर कोई लफ्ज़ गलत निकलेगा तो गवाह मरदूद हो जाएगा, और फेली गवाह में अहद अलस्त के खिलाफ होगा तो गवाह मरदूद होगा। उन दोनों गवाहों में मवाफ़कत ज़रूरी है, वरना मरदूद हो जाएंगे। इंसान के कौल व फेल उसके दिल में छुपी हुई कैफियत को जाहिर करते हैं। अगर गवाहों की नेकी साबित हो जाती है तो गवाही मकबूल हो जाती है, वरना गवाह खुद फंस जाता है। उसे हुक्म होगा कि ठहरा रहे। कुरान पाक में हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया गया, ऐ नबी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे रू करदानी कर लीजिए और इंतजार कीजिए, वो भी इंतजार में है। जिल्द पंजुम, हिकायत नंबर 9। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेहमान पर कलमाए शहादत पेश करना। वो काफिर मेहमान कलमा पढ़कर मुसलमान हो गया तो उसने कहा, अब तो जहां कहीं भी रहूं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्तरखान का खोशाचीन हूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे हयात अबदी अनायत कर दी है। जो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्तरखान से भागेगा हलाक हो जाएगा, शैतान उसका हम नवाला व हम प्याला होगा। कुरान में शैतान से कहा गया है, और तू उनके मालों और औलादों में शरीक हो जा। जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ छोड़ेगा वो शैतान का साथी बनेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ किया है 200 माएँ भी ऐसा नहीं करती। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो मेहमान मुसलमान होने के बाद एक बकरी के आधे दूध से सैर हो गया। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे मजीद खाने पर इसरार किया, लेकिन उसकी कुफ्र की हालत की हिर्स जाती रही थी, उसकी गिज़ा कम हो गई, लेकिन ईमानी गजा ने उसे और ज्यादा तवाना कर दिया। वो लोग जो जुबानी मोमिन हैं वो इस हकीकत को नहीं समझ सकते, नूरे ईमान रूह की गिज़ा है। जब रूह और जिस्म का इत्तेहाद हो जाता है तो वो नूर जिस्म की गिज़ा भी बन जाता है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, मेरा शैतान मेरे हाथ पर ईमान ले आया, वो मुसलमान हो गया है। शैतान अगर नूर से गिज़ा हासिल न करता तो वो मुसलमान कब बन सकता था? जिसमें इंसानी दुनिया का आशिक है, जब तक उसमें आखिरत का इश्क पैदा नहीं होगा उसकी कमर नहीं टूटेगी। जब अल्लाह की तरफ से दिल में यकीन की कैफियत पैदा होने लगती है तो इश्क नमोदार हो जाता है, गिज़ा की तब्दीली से मिजाज बदलता है और इससे मर्ज जायल हो जाता है। इंसान को गिज़ाए जिस्मानी छोड़कर गिज़ाए रूहानी का आदि बनना चाहिए। इमराज मिजाज और खराबी ही से पैदा होते हैं। जब मिजाज असल हालत पर आ जाएगा तो मर्ज जायल हो जाएगा। सब्र के मुसाइब बर्दाश्त करने से राहत हासिल होती है। अपने पेट को ज्यादा खाने से खाली रख ताकि अल्लाह की मारिफत का नूर उसमें से नजर आए। फरिश्तों को तस्बीह के जरिए गजाए नूर हासिल होती है, तू भी फरिश्तों की तरह तस्बीह को गिजा बना ले ताकि निजात हासिल कर ले। ये नूरानी ख्वान दुनिया में मौजूद है, लेकिन वो कमीनों की निगाह से पोशीदा है। जिल्द पंजुम, हिकायत नंबर 10। तन परवरों का रूहानी गिजा से इनकार करना और कम जिस्मानी गजा से लरसना। दुनियादार लोग चूंकि जिस्मानी गिजा के आशिक होते हैं वो रूह की गिजा को नहीं समझते। अगर पूरा आलिम भाग बन जाए तब भी चूहे और सांप की गिजा मट्टी ही होती है। यही हाल उन दुनियादारों का है। लकड़ी का कीड़ा लकड़ी को ही बेहतरीन हलवा समझता है, गोबर के कीड़े को गोबर ही बेहतरीन गिजा लगती है, कव्वा निजासत ही को बेहतरीन गिजा तसव्वुर करता है। जिल्द पंजुम, हिकायत नंबर 11। मनाजात। ऐ खुदा, जब तूने हमें तौफीक अता फरमाई है कि हम इसरार हुक्म सुन रहे हैं तो फिर हमें अहले हाल की मजलिस में
पहुंचा दे। वो लोग तेरी शराब पीकर मस्त हो रहे हैं और जबकि तूने हम तक इस शराब की खुशबू पहुंचा दी है, तो ए दीन के रब इस मुश्क को बंद न कर, तेरी अता आम है, तू हमें महरूम न कर। तेरी जात तो वो है कि जो ना मांगी हुई दुआएं भी कबूल फरमा लेता है और दिल को सैकड़ों असरार से मनूस कर देता है। मशूकों के अजा चंद हरूफ के मुशाबे हैं, नून अबरों के, स्वाद आंख के हलका के, जीम कान के, ये सब हजरत हक की कारीगरी है कि चंद हर्फ उसने तहरीर फरमा दिए जिनकी तासीर से संग दिलाशिक लोगों के दिल मोम हो गए हैं। इन हरूफ के जरिए अकले मसनू से साने पर इस्तिदलाल करने के काबिल हो गई। इंसान जिस तरह हिस्सी हरूफ से मकासिद और मतालब अखज करता है, इसी तरह ख्याली हरूफ भी हैं जिनसे इंसान मतालब अखज करता है। इसके लोहे ख्याल पर चश्मों अबरों के नक्श कायम है, सूरत ख्याली से आशिक का इत्तेहाद ताम होता है और वो नाकाबिल फना है। इसीलिए मैं सूरत हिस्सी पर सूरत ख्याल को तरजीह देता हूं। जिल्द पंजुम, हिकायत नंबर 12। अक्ल की जिब्राइल अलैहिस्सलाम से मुशाबहत और उसकी नजर का गैब पर जिब्राइल अलैहिस्सलाम की तरह रहना। जिस तरह हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम लोहे महफूज से पढ़ते हैं, इसी तरह अक्ल भी गैब से पढ़ती है और रोजाना का दर्स हासिल करती है। पर्दाए गैब में जो तहरीरें हैं उस शाक उनके मतालिब अखज करते हैं और उनकी सयाही दीवानों को हैरत ज़दा कर देती है। हर इंसान किसी न किसी ख्याल का अहमक बना हुआ है और किसी खजाने के ख्याल में है। किसी का ख्याल पहाड़ों की तरफ है, कोई समंदर से मोती तलाश करने के ख्याल में है, कोई राहिब बनकर गिरजाघर में बैठा है, किसी को खेती की पैदावार का ख्याल है। गर्ज इस जहान में जो भी कोशिशें हो रही हैं वो सब मुख्तलिफ ख्यालात की बिना पर हैं। सब की रवशें मुख्तलिफ हैं क्योंकि ख्यालात मुख्तलिफ हैं। चूंकि सब ने जान के किबला को छुपा दिया है, इसलिए सब मुख्तलिफ इतराफ में मुंह किए हुए हैं। जिल्द पंजुम, हिकायत नंबर 13। मुख्तलिफ रविशों और वहमों के अंधेरे में नमाज के लिए किबला की अटकल के इख्तलाफ की गोताखोरों की समंदर की तह में अटकल से मिसाल। जिस तरह अंधेरे में लोग किबला के लिए अटकल से काम लेते हैं, सुबह जब किबला के रुख का जहूर हो जाता है तो पता चल जाता है कि गलती पर कौन था। इसी तरह आखिरत में अटकल के ख्यालात और गलत ख्यालात का एहसास होगा। मैदान हश्र में जब हकीकत जाहिर होगी तो जबरदस्त रुसवाई होगी। हर कौम परवानों की तरह अपनी शमा का तवाफ कर रही है, ऐसी तजल्ली की तलब में है जैसे मूसा अलैहिस्सलाम को दरख्त में नजर आई थी और जो आग की सूरत थी। लेकिन जब सूरज तलू होगा तो हर शख्स वाजे तौर पर हकीकत को देख लेगा। जब सुबह की हमेश की कनूर तलू होगा तो हर शख्स उस शमा की हकीकत से वाकिफ हो जाएगा। जिस जिस परवाने के पर उस शमा से जले थे, वो शमा उनको 70 उससे अच्छे पर बदले में दे देगी। जो लोग अकले सलीम से काम न लेंगे और शैतान के फरेब खुर्दा होंगे, वो गुमगुश्ता रहा होंगे। जो आंखें बंद करके शहवात में मुब्तिला हो गए हैं, वो आहें भरेंगे और लोगों के बातिल मबूद उनसे अपनी बिरत कर लेंगे। बातिल मबूद खुद अजाब में होंगे, वो दूसरों को क्या बचा सकेंगे। मोमिनीन की रूहें मुस्लिमात होंगी, वो लोग जो हक परस्त हैं और उन्होंने अपना रुख ज़ाते मुनज़्ज़ा की तरफ किया है, वो बाइज्जत होंगे। वही बाइज्जत होंगे जिन्होंने बेरुख की तरफ रुख किया हो और जिनकी मंजिल सराए लामकानी होगी। जब असबाब ज़ाहिरी को ख़त्म कर दिया जाए तो अल्लाह पर तवक्कुल खुद ब खुद हो जाता है। जिल्द पंजुम, हिकायत नंबर 14। इसका बयान कि फर्जी को फर्जी क्यों कहा गया। एक फकीर ने तंग आकर अपना जुब्बा फाड़ दिया और उसे फरोख्त कर दिया। इससे उसे फराख दस्ती हासिल हो गई, यानी उसने जब वजूद ज़ाहिरी को फना किया तो उसको जाविदानी बका हासिल हो गई। उस दरवेश ने अपने फटे हुए जुब्बे का नाम फर्जी यानी कुशादगी रख दिया, क्योंकि उसके फटने से फकीर को
कुशादगी हासिल हो गई। दुनिया का कायदा है कि इब्तिदा कोई नाम किसी हकीकत की बुनियाद पर रख लिया जाता है, लेकिन फिर उस नाम में हकीकत गुम हो जाती है और सिर्फ लफ्ज रह जाता है। दुनिया परस्तों ने मजाज को इख्तियार कर लिया और हकीकत तक पहुंचने के लिए तो जाहिर परस्ती और तन परवरी को छोड़ना लाजमी है। फकीरी महज कंबल पोशी और तरह तरह के लिबास पहनने का नाम नहीं है। नेकी तक पहुंचने के लिए नेकों का सा लिबास इख्तियार कर लेना मुफीद है, लेकिन महज लिबास इख्तियार कर लेना और बदों के से काम करना बुरा है। याद रखो, निशानात से मंजिल तक पहुंचना चाहिए, महज निशान हासिल करना काफी नहीं है। किसी की खुशबू से उस चीज तक पहुंचा जा सकता है। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की खुशबू से ही इश्क के बीना बने और उनकी आंखें रोशन हो गईं। मजाज से हकीकत तक रजू तो अच्छी बात है, लेकिन महज मजाज में फंसे रहना और मजाज ही का ख्याल खुदा की गैरत का दूरबाज यानी दूर हटाने वाला है, जैसे कि बादशाहों के जुलूस के आगे आगे होता है। ये ख्याल इंसान को अल्लाह के कुर्ब से दूर हटा देता है। तौफीक खुदाबंदी जिसके साथ होती है वो मजाज से हकीकत तक पहुंचते हैं। तौफीक इलाही जिनका साथ देती है वो इन ख्यालात से शाही निशान दिखाकर आगे बढ़ जाते हैं। जिसके पास शाही निशान हो वो मंजिल तक चला जाता है। जिल्द पंजुम हिकायत नंबर 15। दुआ। ए राजों के जानने वाले, तेरी राह में हम आजिज हैं। इस हैरान दिल को तदबीर अनायत कर दे, अपनी खमीदा नजरों के तीर जो तेरे निशान हैं इनायत फरमा। तेरा ही फरमान है यानी सखियों के प्याले से जमीन को भी हिस्सा मिलता है, यानी मुजाहरे कुदरत में हुस्न अजली की तजल्ली नमूदार होती है, जिसकी वजह से लोग हुस्न के शैदाई हैं। मजाहिर परस्ती भी दरअसल इस हुस्न अजली की वजह से हो रही है। वो तजल्ली जो मादियात में जहूर पजीर है, जब उसने लोगों को दीवाना बना रखा है तो जो तजल्ली मादे से मुनज़्ज़ा है उसका क्या हाल होगा। जिस कदर मुजाहिर हैं वो तजल्ली हकीकी से सराब है, खा वो चांद हो, सूरज हो, अर्श हो, कुर्सी हो। वो गूंड जो हकीकी तजल्ली से हासिल होता है उससे फानी भी बका हासिल कर लेता है। उस गूंड को हासिल करने के लिए मुजाहिदों की जरूरत होती है ताकि बातनी तहारत हासिल हो सके। दुनिया की हर मरगूब चीज ने उस हुस्न अजली से गूंट हासिल कर लिया है। हसीन मशूक उसी की जरा नोश है। जब उस मुकद्दर जरा को देखकर तेरा ये हाल हुआ है तो अगर साफ जरा को देख ले तो तेरा क्या हाल होगा। हसीन मशूक से मौत के वक्त में वो जरा वापिस ले लिया जाता है, तू फिर उसे देखना भी पसंद नहीं करता और बहुत जल्दी उसे दफन कर देता है। साफ तजल्ली जब हुस्न दिखाएगी तो उस विसाल का लुत्फ बयान नहीं हो सकता। दीदारे हक का बयान नामुमकिन है। उसका प्याला चाटने वाले शाह जो लज्जतें हासिल करते हैं वो भी बयान में नहीं आ सकती। मानवी लजाइज का दरिया इस कदर वसी है कि दुनिया के सातों समंदर उसके सामने एक कतरा है। मजाहरे कुदरत वाले जरा से हम जोश में हैं, हम आजिजों को दूसरा जरा भी अता फरमा दे। अगर दूसरे जरा के लिए हमारी फरियाद जायज हो तो हम फरियाद करें, वरना खामोशी इख्तियार कर लें। हम हिर्स के मारे हुए अंधे हैं, हम में और बहुत खैर शर हैं जिनकी वजह से मैं खौफ में हूं। अस्सलामुअलैकुम। पूरी किताब देखने के लिए हमारे YouTube चैनल सूफी समा की प्लेलिस्ट में जाएं। यहां आपको मुख्तलिफ बुजुर्गों की किताबें मिलेंगी और जो किताब पूरी ना हुई उस पर काम तेजी से हो रहा है और रेगुलर बेसिस पर अपलोड होती रहती हैं। आपसे गुजारिश है कि आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लें ताकि हमारी आने वाली किताबें आपको मिलती रहें। जज़ाकुल्लाहु खैर।